ଅଟୋ ବାଲାଙ୍କ ଝଗଡ଼ା ଗାତ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖ। ଓ ମେନ୍ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଏରିଆ ଡମଣାର ଇଏ ହେଉଛି ମେନ୍ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଏରିଆ। ବାପରେ ଭାଇ କ'ଣ ସ୍ପିଡ଼ ଗାଡ଼ିକିରେ ଭାଇ ଆକ୍ଟିଭା ଧରିକିରି ଏଭଳିଆ ଖାଲ ରଖିବା କଥା ନୁହଁ। ଦେଖନ୍ତୁ ଭାଇ ଓ ଭଉଣୀମାନେ ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଆଜି ଗୋଟେ ମୋଟୋ ବ୍ଲଗ୍ଟା ଆରମ୍ଭ ହେଇଗଲାଣି। ଆପଣ ଯଦି ସକାଳେ କିମ୍ବା ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ଠିକ୍ ଅଫିସିଆଲ୍ ଟାଇମ୍ରେ ଆପଣ ଯିବା ଆସିବା କରୁଛନ୍ତି ତାହେଲେ କିଟ୍ ଟୁ ଟିଲ୍ ଜୟଦେବ ବିହାର ଏରିଆ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଏତେ ମାନେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଲାଗିବ, ଏତେ ଟାଇମ୍ ଲାଗିବ। ଯିଏ ଆସୁଛି ଡେଲି ସିଏ ଜାଣିପାରିବ। ବହୁତ ଗହଳି ଆଉ ଟାଇମ୍ଟା ହେଉଛି ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଆପଣ 8ଟାରୁ 10:30, ଇଭିନିଂ 5ଟାରୁ 7ଟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ମିନିମମ୍। ଏତେ ଗହଳି ରହିବ ଆଉ କହିଲେ ନ ସରେ। ଆମକୁ ତ ଭାଇ ଦେଖିକି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆଜି ଭାଗ୍ୟ ଭଲ ପଟିଆ ଛକର ଟ୍ରାଫିକ୍ଟା କମ୍ ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖାଯାଉଛି ଡମଣା ଛକର ଟ୍ରାଫିକ୍। ବେଳେବେଳେ ଡମଣା ଛକର ଟ୍ରାଫିକ୍ ଟିଲ୍ ପଟିଆ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଲାଗିଯାଏ, ଏତେ ଗହଳି ରହେ। ବହୁତ ଗହଳି। ଭୁବନେଶ୍ୱର ବହୁତ କି ଚେଞ୍ଜେସ୍ ହେଇଗଲାଣି। ଡେଭଲପମେଣ୍ଟ ଆଉ ଯାହାକି ଗ୍ରୋଥ୍ ସିଏ ତ ଆଖି ପିଛୁଳାକେ ହେଉଛି, କିନ୍ତୁ ମୁଖ୍ୟ ହେଉଛି ଏଇ ଅଟୋବାଲାଙ୍କ ଝଗଡ଼ା ପୁରା ଖାଣ୍ଟି ଓଡ଼ିଆରେ ସୋଧାସୋଧି ହେଲାଣି। ମଉସା ଜଣେ ଟ୍ରଲି ଧରିକି ଯାଉଛନ୍ତି, କ'ଣ କରିବେ ସେ? ତାଙ୍କର ମଧ୍ୟ ନୀତିଦିନିଆ ଜୀବନ ଚାଲିଛି। ଗାତ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖ। ଓ ମେନ୍ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଏରିଆ ଡମଣାର ଇଏ ହେଉଛି ମେନ୍ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଏରିଆ। ବାବରେ ରୋଡ଼ କାମ ଚାଲୁଛି, ବନ୍ଦ ହେଉଛି। ଦେଖ ଦେଖ ବାପରେ ଜଣେ ଯଦି ହଠାତ୍ ଟ୍ରାଫିକ୍ ଛାଡ଼ିଥିବ ଟିକେ ଗାଡ଼ି ପିକଅପ୍ କରିକି ଆସିଲା ମାନେ ତା ଆଗ ଚକା ପଡ଼ିଲା ମାନେ ତା ସକପଚର ପୁରା ଗଲା, ଇଏ ତ ନିଶ୍ଚିତ। ଆଉ ମେଘୁଆ ପାଗଟା ଆଜି ଯେଉଁଭଳିଆ ହେଇଛି, କାଲି ରାତିରେ ସନ୍ଧ୍ୟାବେଳେ ମାନେ ଏମିତି ବର୍ଷା ହେଇଛି ଆଉ କହିଲେ ନ ସରେ। ଅସରା ବର୍ଷା, ତା ସହିତ ସକାଳୁ ସକାଳୁ ଅଫିସ୍ ବାହାରିଲା ବେଳେ ପୁରା ମେଘୁଆ ପାଗ ହେଇକି ଥିଲା। ଏବେ ତ ପୁରା ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଇଗଲାଣି, ତଥାପି କଳାହାଣ୍ଡିଆ ମେଘ ଭରିକିରି ଅଛି। ଲାଷ୍ଟ ମନ୍ଥରେ ଏ କଲ୍ୟାଣ ମଣ୍ଡପ ପାଖରେ ଗୋଟେ PCR ଭ୍ୟାନ୍ ରୋଡ଼ ସାଇଡ଼ରେ ପୁରା ଧସି ହେଇକିରି ପଶି ଯାଇଥିଲା। କାହିଁକିନା ସେ ଯେଉଁ ଗାଡ଼ି ଟେଲିଫୋନ୍ ଲାଇନ୍ ଗାଡ଼ି ରୋଡ଼ ଖୋଳିକିରି ଡ୍ରେନ୍ ଖୋଳିକି ନେଉଛି, ସେଇଥି ଯୋଗୁଁ ଭାଇ କ'ଣ ସ୍ପିଡ଼ ଗାଡ଼ିକିରେ ଭାଇ ଆକ୍ଟିଭା ଧରିକିରି ପୁରା ଗାଡ଼ି ରେସିଂ ଗାଡ଼ି। ଏଇ ତ ଯେତିକି କାମ ଚାଲୁଛି ଆଉ ଗାଡ଼ି ଯେଉଁ ଭଳିଆ ସ୍ପିଡ଼ ଯାଉଛି, ଡ୍ରାଇଭିଂ କରୁଛନ୍ତି, ମାନିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଆଉ ଇଏ ଆସିଗଲା ଗଙ୍ଗା ଭାଇର ଗ୍ୟାରେଜ। କିଏ ଭାଇ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁସ୍ ହର୍ନ। ଭାଇ ଯାଅ, ପଳେଇ ଯାଅ ତମେ, ଭାଇ ଯାଅ, ତମେ ଯେତେ ସ୍ପିଡ଼ରେ ପାରୁଛ ଯାଅ। ଆମେ ଭାଇ ଗାଡ଼ି ଧୀରେ ଚଲେଇବୁ, ଧୀରେ ଯିବୁ। କଣ୍ଟିନ୍ୟୁସ୍ ହର୍ନ ମାରି ଚାଲିଛନ୍ତି। ये आसीगला ओमफेड छक एरिया। रास्ता गुड़ा देखुए जी खाल होकर अच्छी एरिया मु बहुत थर देखली, प्रति वर्ष थे मिनिमम कौन हुए पूरा पिचु पिचु पड़ी पुणी तो रोड तैयारी हुए। देखो ये हूँ मुख्य रास्ता गुड़ाक जो माने काम चलुची, जदि बा काम होची एभलिया खाल रखा कथा नुह। देखो ये हूँ बहुत असुविधा, लोक को जनसाधारण को असुविधा भोगिया पड़ो। आम ठीक रास्तार रही या कहती महिषी ऑटो। ये महिषी ऑटो देखिए माने ट्राफिक रे रो जो रो से माने स्टार्ट बंद करेंगे। ये मुझे बहुत जन ऑटो भाई को कहली भाई स्टार्ट बंद कर दो ना, से कहते आम स्टार्ट बंद करूँ पुणी आउथर ऑन कला बेले जी समय आम थीबू ट्राफिक रे ताठू अधिका फ्यूल कंजम्पशन हुए। के जाने केमिति कौन मु तो भाई यार ऊपर जानी। ये कलिंग हॉस्पिटल स्क्वायर
या कहते नाल्को स्क्वायर ट्राफिक ये मिनिमम बहुत समय वेट करा पड़े ये गोटे भुवनेश्वर गोटे बड़ ट्राफिक माने बिजीएस्ट बहुत लंबा ट्राफिक एठी देखा मिले आपण एजी रे देखिए मेन सेंटर भुवनेश्वर किंतु सिटी ट्राफिक रो जो इश्यूटा सिटी बहुत कम रहे किंतु कलिंग हॉस्पिटल एरिया नाल्को स्क्वायर एरिया ट्राफिक माने भरपूर बहुत ट्राफिक छाड़ला बहुत ट्राफिक रहे माने इश्यू ये रहे जे मुख्य वाला बहुत कॉर्पोरेट हब एरिया अच्छी ता सहित इंस्टीट्यूशन अच्छी आउ ऑफिस गुड़ाक अच्छी गवर्नमेंट ऑफिस गुड़ाक बहुत गहली रहे आ कटक पई आगे थिला नखरा से कटक रास्ताटा एनएच रास्ताटा सेटा टिके माने सेते गहली रोथुला जिते बड़े रोडटा नथिला बट ए रोड तैयारी हो सारा पर कटक पई शॉर्टकट रोड होची ए रास्ताटा पटिया नंदनकानन रोडटा माय फैमिली इज लव इज लाइफ फ्रेंडशिप ऑल टाइम मैंने बुझीपार माय फैमिली यार क्यूटा पढ़ी होनी माय फैमिली इज लव इज लाइफ फ्रेंडशिप ऑल टाइम क्यूटा ए लाइन गुड़ाक पढ़ीगलानी कौन माने यार मीनिंग बढ़िया लाइन लिखिं निजर क्रिएटिविटी ये आसीगला सैंडी स्क्वायर XMB स्क्वायर स्क्वायर खटी कथा बहुत पुराना कमिशनरेट पुलिस रो आउ गोटे भल कथा से माने स्टूडेंट जहाँकि वॉलंटियर रखी ट्रैफिक मैनेजमेंट पाई बहुत भल गुड़ाए मेट्रो गुड़ाक एभलिया देखा मिले से माने विभिन्न प्रकार स्टूडेंट एनजीओ मानकर तरफ से माने हेल्प नियंती पुलिस कौन ये आज गहली देखो आपको देखई दूची जे ड्रेन गुड़ाक थिला एथिरे पुणी खोला होगी पूरा काम होची गुड़ा जगह ड्रेन थिला गुड़ा जगह नॉर्मल एमती थिला रास्ता गुड़ाक तो ये माने बारंबार रोड खोलिबा ये सब काम प्रति 2 वर्ष थरे हवाटा निश्चित कौन पाई के जाने गोटे थर केबल पड़ो कि तार जेकोसी मैनेजमेंट हम गोटे थर जहाँ कि सल्व हम कि तापाई अलग किसी स्पेशल छोटिया ड्रेन भाया करदे तारी भितर केवल जीव वायर से भाया करवा कथा गवर्नमेंट कहीं देखो अजथा खोलिबे पुणी से पैसा बर्बाद हम पुणी ताको आउथर पुणी भरवा ये ऑब्वियसली स्मार्ट सिटी रो प्रोजेक्ट गुड़ाक अच्छी डेवलपमेंट चलो चेंजेस हम किंतु देखो खाल देखिले पैथोल गुड़ाक देखिले बहुत भय लगे ना पैथोल रे मु गोटे प्रॉब्लम रे फसीगली जोड़ा कि मोर पूर्व गाड़ी थिला अपाचे से गाड़ी पूरा मोर आग सकपचर पूरा गला तीन थर भुवनेश्वर भितर पैथोल भितर पशिक मोर आग चका फका सब बैंड हो गला वर्षा टी पागटा भल लगुच किसी जना पड़नी वर्षा जब न होता ताहले खराड़िया टाइम को गाड़ी जी ट्रैफिक रे गहली होची पूरा गुड़गुड़ी लगी था ये बर्तमान आसीगला जयदेव बिहार एरिया ट्रैफिक जयदेव बिहार मत एमती ट्रैफिक हो पाला हाइट्स पर्यंत लंबा लगी यामा RX 100 ना RX 135 यामा RX 100 दिन थिला ए गाड़ी रो क्रेजी कहले न सर
बर्तमान छकी जावा ये ट्राफिक रे रहा पड़ो बहुत समय ये गुड़ा आम लोकंर देख माने गोटे साइड छाड़ा कथा रोड पूरा बंद कर दियंतु वर्षा जदि हो जदि छक ओवर ब्रिजटा देखिए जो भाया गली रही पूरा जाम हो कहीं समस्ते आसवे ब्रिज तले आश्रय ने तो निश्चित भाव देखिए पूरा गली होठी पाथोल ना बंद हो गला आ गए पाथोल देखो ये गुड़ाक माने कौन क्या कहनी जहाँ कंटेंट करने मत मिल ये एथर निश्चित भाव में सप्ताह वीडियो अपलोड हम आपण मैंने मो ब्लॉग चैनल देखिपारे ब्लॉग हम मोटो ब्लॉग सहित नॉर्मल ब्लॉग मत ऐड करी ये पड़ी आसला क्राउन होटल एरिया ओ पूरा आकाशटा कौ भाया देखा जाऊँ देखु जबरदस्त एठू उठिकी ओवर ब्रिज रे जाइकरी पुणी तलू खसला बेले मजा लगे एथर नयापल्ली पूजाटा टे बहुत बड़ा हम आ पूजा 10-11 दिन रहा एथर पूजाटा बहुत बढ़िया हम कटक भुवनेश्वर रे बहुत वर्ष पर अराउंड 2 years पर कोविड पर पूजाटा हम देखु रास्ता केमी पूरा गड़ाणी होकर पुणी उठे यही ओवर ब्रिजटा हेबा परठू बरमुंडा ठू जयदेव विहार बहुत सर्टकट लगुच टाइम कम लगुच नॉर्मल स्पीड 50-60 जन जदि जीव 4-5 मिनिट भितर पहुँच जाव किंतु तलपटे जो आसते मिनिमम 10-12 मिनट लगुला कहीं 2-3टा ट्राफिक क्रॉस करिक आसिया पड़ूला एटी गोटे गोटे स्पीड ट्राकर लगी बरमुंडा पाखे सेपटू आसला बेले एपटू आसला बेले जो गाड़ी 50 रू एबव जाऊँगी देखे दूसरी कैमेरा लगी देखु गाड़ी देखिकी स्पीड नबनी भुवनेश्वर भितर स्पीड ट्राकर बहुत हो गला कमिशनरेट पुलिस गुड़ाए एवं स्ट्रिक्ट एक्शन हो एरिया जानी थे ये गला बरमुंडा ओवर ब्रिज एरिया ये गुड़ाए मु फोटो अपलोड करछि माने सनसेट रो आउ शीत दिन एरिया देखिए आपन फील हो कोहलिया ठंडा मुख्यकर ए एरियाटा बरमुंडा ओवर ब्रिज खसला बेले कहीं एरियाटा पूरा पहाड़ एरियाटा आउ नालटा जाइए पानी फाणी रोचे टी ठंडा पड़े तो भाई और भौणी मैंने बर्तमान आम एरिया को पलि आसलु से पर्यंत आपण मैंने मो चैनल जब सब्सक्राइब करनथिबे जल्दी जाई सब्सक्राइब करेंगे बेल आइकन प्रेस करेंगे टिल देन टेक केयर स्टे सेफ थैंक यू।